सो हेलो गाइस दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बेस्ट पीसी बिल्ड अंडर 25,000 के बारे में बताया था। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो यहाँ पर जाके देख सकते हो। देखिए, उस वाले वीडियो में हमने 25,000 रुपीज के अंदर सभी बेस्ट कंपोनेंट को यूज किए थे, तो उसमें जो हमें परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा था वो एकदम जबरदस्त लाजवाब परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा था। बट दोस्तों, इस बार हमने हमारे बजट को थोड़ा सा इंक्रीज कर लिया है और आप लोगों के लिए एकदम नई फ्रेश कमाल धमाकेदार एक और नई पीसी बिल्ड एपिसोड के साथ आ गया हूँ। जी हाँ दोस्तों, जो कि आता है सिर्फ और सिर्फ 35,000 रुपीज के अंदर, जो कि आप लोगों को एडिटिंग करो, गेमिंग करो और भी कुछ हैवी टास्क करो, वो एकदम चुम्मेश्वरी परफॉर्मेंस वाला निकाल के देगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोगों का ये डिमांड था कि भाई 35,000 के अंदर बेस्ट पीसी बिल्ड वीडियोस लाओ, तो हाजिर हूँ बेस्ट पीसी बिल्ड वीडियो के साथ। तो वीडियो काफी कमाल का होने वाला है, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल भी होने वाला है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि यहाँ पर जो मैं आप लोगों को कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा वो कंपोनेंट्स आपको कहाँ से खरीदना चाहिए, कहाँ से ठीक प्राइस में आपको देखने को मिलेगा, इन सभी के बारे में भी बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बट दोस्तों, उससे पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिए, ताकि जब मैं कोई ऐसे ही नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। ओके, तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे चलते हैं हमारे कंपोनेंट्स की तरफ। तो सबसे पहले आते हैं हमारे यहाँ पर मेन कंपोनेंट्स के ऊपर, जो कि है प्रोसेसर। देखिए, यहाँ पर हमने चूज किया है इंटेल की तरफ से i5 9400F को। हाँ, ये थोड़ा सा पुराना प्रोसेसर है, लेकिन यहाँ पर हमें 6 कोर 6 थ्रेड देखने को मिलता है, जो कि अप टू 4 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट क्लॉक ऑफर कर देता है। इसीलिए करंट मार्केट की प्राइस को देखते हुए हमने इस प्रोसेसर को चूज किया है, और इस प्रोसेसर की प्राइस हमें सिर्फ और सिर्फ 11,000 के आसपास ही देखने को मिलती है, जो कि 6 कोर मिल रहा है। मतलब कि गेमिंग करो, एडिटिंग करो और भी कुछ हेवी टास्क आप यहाँ पर बड़ी आसानी से कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, अगर आप यहाँ पर 9400F को यूज नहीं करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आप इसकी जगह पर i3 10100F को कंसीडर कर सकते हो। बट यहाँ पर आपको 4 कोर और 8 थ्रेड देखने को मिल जाता है। आपकी मर्जी, इन दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो और प्राइस भी लगभग सेम आता है। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप i5 9400F को जरूर ट्राई करना। अब प्रोसेसर के बाद बारी आती है मदरबोर्ड की। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर मदरबोर्ड में चूज किया है MSI का S310 मदरबोर्ड। बेसिक सा मदरबोर्ड है, जो कि 2 RAM स्लॉट ऑफर कर देता है, और VRM सेक्शन भी ठीक ठाक सा आप यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेकिन ओवरक्लॉकिंग के बारे में सोचना मत। लेकिन इसका जो प्राइस हमें मिलता है वो भी इस प्राइस के अंदर बेस्ट ऑफर कर देता है। मतलब इसकी प्राइस हमें 4,000 में देखने को मिल जाता है। हमारे बिल्ड के लिए, हमारे बजट के अनुसार ये एकदम बेस्ट मदरबोर्ड। अब दोस्तों, राम के बारे में तो आप सभी लोगों को पता होगा, इसका जो प्राइस है एकदम हद पर जा चुकी है। लेकिन हमें तो पीसी बिल्ड करना है, राम के बिना हम पीसी को कैसे बिल्ड कर सकते हैं? तो इसके लिए हमने यहाँ पर चूज किया है XPG ADATA GameX 8GB की सिंगल स्टिक, जो कि 4,000 रुपीज का आता है और 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। और यहाँ पर अगर आप चाहो तो ADATA की तरफ से 2666 मेगाहर्ट्ज का कोई राम आता है, उसको आप यूज कर सकते हो, जो कि आपको 1,000 रुपए से कम देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर कोई भी हीटसिंक का सपोर्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। तो आपकी मर्जी, आप बजट के हिसाब से किसी को भी चूज कर सकते हो। लेकिन गेमिंग्स का जो आता है वो थोड़ा सा बेटर है। अब बात आती है हमारे स्टोरेज के बारे में। देखिए दोस्तों, स्टोरेज के लिए हमने यहाँ पर SSD और HDD का कॉम्बो यूज किया है। तो SSD के लिए हमने यहाँ पर यूज किया है गीगाबाइट की तरफ से 240GB का SSD। अब ये तो मुझे ऑफलाइन मार्केट में 2200 के आसपास मिल गया था, बट ऑनलाइन मार्केट की अगर हम बात करें तो ये सिर्फ और सिर्फ 3,000 के ऊपर आता है। तो अगर देख लो, आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल जाता है सस्ते में, तो आप वहां से खरीद सकते हो, लेकिन ऑनलाइन के ऊपर भी जाके खरीद सकते हो। और फिर HDD के बारे में हमने यहाँ पर यूज किया है सीगेट की तरफ से 1TB का 7200 RPM वाला HDD को। ये भी आपको आसपास 3,000 रुपीज में ही देखने को मिल जाएगा बड़ी आसानी से। अब बात आती है PSU के बारे में। देखिए दोस्तों, PSU के लिए हमने यहाँ पर यूज किया है एंटेक का VP450, जो कि 80+ वाइड सर्टिफाइड PSU है, और इसमें आपको ब्लैक बियर्ड केबल भी देखने को मिल जाता है, जो कि लगभग 2500 रुपीज के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल पैसा वसूल PSU है। जी हाँ, अब बात कर लेते हैं हमारे कैबिनेट के बारे में। देखिए दोस्तों, इस सिचुएशन को देखते हैं, प्राइस को देखते हैं, हमने यहाँ पर चूज किया है एंटी स्पोर्ट का ICE 120 AG, जो कि लगभग 2500 के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको पीछे की तरफ एग्जॉस्ट के लिए एक 120mm का फैन मिलता है, और साथ ही साथ साइड में ग्लास और PSU शॉर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि प्राइस के हिसाब से एकदम वैल्यू फॉर मनी कैबिनेट बन जाता है। और अगर आपको यहाँ पर थोड़ा सा लुक्स इंक्रीज करना है, लुक्स पर थोड़ा सा ध्यान देना चाहते हो, तो आप इसके बदले में इसी एंटी स्पोर्ट का
120Hz के बदले में आइस 200TG को यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो। उसका प्राइस थोड़ा सा 500 रुपए में ज्यादा देखने को मिल जाएगा, लेकिन आप इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो आपकी। अब जैसे कि आपको पता होगा, इसी i5 9400F में कोई भी हमें इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड देखने को नहीं मिलता है, तो इसको चलाने के लिए हमने यहाँ पर यूज किया है एक सेकेंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड को। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नए ग्राफिक्स कार्ड खरीदने जाओगे तो बजट भाई कितना ज्यादा बढ़ जाएगा वो कह नहीं सकते, लेकिन इसके लिए हमने यहाँ पर सेकेंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड को कंसिडर किया है, जो कि एनवीडिया की तरफ से आने वाला GTX 1050। अब ये वाला ग्राफिक्स कार्ड तो मुझे ऑफलाइन मार्केट में 4000 रुपीज के अंदर देखने को मिल गया। अब जरूरी नहीं है कि यह ग्राफिक्स कार्ड आपको भी 4000 में मिल जाए, लेकिन आप थोड़ा सा रिसर्च कर लो। अगर आपको ऑफलाइन मार्केट में 1030, 1050 या फिर RX 570, RX 560 जैसा ग्राफिक्स कार्ड 4000 से लेकर 5000 में मिल जाता है, तो आप इनको बड़ी आसानी से, बड़ी आराम से कंसिडर कर सकते हो। और हाँ, ध्यान जरूर देना कि 1030 से पीछे नीचे वाला ग्राफिक्स कार्ड आपको कंसिडर नहीं करना है, इसके ऊपर वाले ग्राफिक्स कार्ड को आप जरूर से कंसिडर कर सकते हैं। ओके, तो इसी के साथ हमारा बिल्ड कंप्लीट हो जाता है दोस्तों। ये जो सभी कंपोनेंट्स मैंने आपको बताया, इनका सभी लिस्ट आप देख सकते हो, टोटल प्राइस आप देख सकते हो, इसी के अंदर आपको ये पीसी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप ये सभी कंपोनेंट्स खरीदना चाहते हो तो इन सभी का बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां पर जाके देखो, प्राइस देखो, कंसिडर कर सकते हो, खरीद भी सकते हो। ओके, और अगर आप कोई भी टेंशन नहीं लेना चाहते हो, मतलब ये पीसी बिल्ड कहाँ से हम करवाएं, कंपोनेंट्स कहाँ से लाए, क्या कुछ झंझट नहीं चाहते हो, तो आप लोगों के लिए हम क्यों है। जी दोस्तों, आप हमसे कांटेक्ट करके इस पीसी को बिल्ड करवा सकते हैं। कांटेक्ट करना चाहते हो तो हमें इंस्टाग्राम पर जाके कांटेक्ट कर सकते हो, नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक। तो हम आप लोगों के लिए पीसी बिल्ड करवा के आप तक सेंड कर देंगे बिना कोई टेंशन में। ओके, तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो जल्दी से लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो। ओके, तो मिलता हूँ एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो, इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पता है ना, पीस।